इस कपल को जंगल में घूमते वक्त एक हिरन का बच्चा मिलता है, जिसे देखकर ऐसा लग रहा था मानो ये 3 दिन से भूखा हो। इसीलिए ये कपल इसे उठाकर अपने घर ले आते हैं और उसे गुनगुना दूध पिलाते हैं, जिसे पीकर बेबी हिरन में एनर्जी आती है और वो घर के दूसरे पेट्स के साथ खेलने लगता है। बेबी हिरन भी इस घर में बहुत खुश था, क्योंकि ओनर उसे अपने बच्चे की तरह प्यार करती थी। समय बीतता है और बेबी हिरन अब पहले से पूरी तरह बड़ा हो जाता है, जिसे देखकर ओनर को बहुत खुशी होती थी, क्योंकि वो उस समय अगर इस हिरन को जंगल में छोड़ देते तो शायद ये आज जिंदा नहीं होता और भूख और प्यास की वजह से ये अपनी जान गंवा देता। लेकिन इस कपल के पालन पोषण की वजह से ये हिरन आज भी बिल्कुल ठीक है। वैसे क्या आप इस कपल के लिए एक लाइक करोगे जिन्होंने इस हिरन को एक नई जिंदगी दी?